फील हो रहा है कि वो क्रिस्पी पिटते हैं ना। या उसको लगा दें लड़के को, इसको उससे लड़के को बस इतनी स्पीड है हमारी, ज़्यादा नहीं है। बैठ जाओ ना कुर्सी रख के। स्टैंड लगा
मंडे को नहीं, वो वाली हाँ वही, वो मुझे कोई और दे। चमचे से ही फील हो रहा है कि आप क्रिस्पी दिखते हैं ना। जिस हिसाब से देखते हैं उस हिसाब से रखते हैं।